देखिए ऐसा है, जैसा कि आप जानते हैं जो मिट्टी है, मिट्टी का घड़ा हमने लिया है। क्यों लिया है कि ये हर मिट्टी हर नेगेटिविटी को अपने अंदर खींच लेती है। आज हम जो इसके अंदर आपको दिखाने जा रहे हैं वो इसके अंदर क्या हो रहा है, क्या चीज़ बन रही है, क्या दवाई बन रही है, क्या चीज़ बन रही है, आप देखेंगे। इससे ऐसी एक करिश्मा है, ये दवाई नहीं है, करिश्मा है। इसके अंदर क्या है, ये खांसी को, आपके गले के नुक्सों को मिनटों में ठीक कर सकता है। लेते ही जैसे ही आप लोगे, आपको साथ के साथ थोड़ी बहुत राहत जरूर महसूस होगी और दिन में 3-4 बार लेने से आप ठीक हो जाओगे। देखिए ये क्या चीज़ है और ये कैसे बनाई जाती है और इसके क्या क्या फायदे हैं, सभी मैं आपको बताऊंगा। दस्तों में फायदा करती है, जलन में ठीक करती है, आंतों की सफाई करती है, गले की खराश को मिटाती है, खांसी को मिटाती है। किस प्रकार से मिटाती है ये मैं आपको दिखाऊंगा और ये किस चीज़ से बनाई गई है वो चीज़ भी आपको मैं बताऊंगा। देखिए ये एक खूब ये हमारी दवा जो है तैयार है किस्म की। हम इसका किस प्रकार से प्रयोग करेंगे ये मैं अभी आपको दिखाता हूँ। हमने आपको ये उतार लेनी है और ये ठंडी होने देनी है। ठंडी होने के बाद हमने इसको थोड़ी सी को ले लिया है और इसके अंदर हमने देखो अच्छी तरह पीस लिया है। और पीसने के बाद हमने इसका किस प्रकार से प्रयोग करना है, किस किस प्रकार से प्रयोग करना है ये मैं अभी आपको बताऊंगा, दिखाऊंगा। और ये किस चीज़ से बनाई गई है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा, बताऊंगा। आप हैरान रह जाओगे कि ऐसी चीज़ जिसके बारे में हमें पहले क्यों नहीं बताया गया। तो देखिए हमारी ये जो चीज़ है ये तैयार है। इसको अगर हम थोड़ी सी शहद ले लेते हैं और शहद चम्मच में डाल लेते हैं, चम्मच में डाल के और इसको हम लेते हैं थोड़ा इसमें डाल के हम इसको थोड़ा सा चाटते हैं तो क्या होता है कि हमारी खांसी, बलगम और गले के नुक्सों को ठीक करती है। ये देखिए ये हमने ली और गले के ऊपर लगा देनी है। बच्चा हो, बड़ा हो, बूढ़ा हो, सब इसका प्रयोग कर सकते हैं। इसके अलावा देखिए हमारे पास ये दूध की मलाई है। हमने ये दूध की मलाई ली और इसके अंदर हमने थोड़ा मिक्स कर लिया। सूखी खांसी है, गले में खराश हो रही है, इसको हमने इसमें मिक्स करा मलाई के अंदर और इसको हमने चम्मच से खास क्या ध्यान देना है कि जब हमने चम्मच से लेनी है हमारी जीभ के ऊपर ये थोड़ी देर रहनी चाहिए, जीभ के अंदर इस प्रकार रखने के बाद तब इसका प्रयोग करना है। तीसरी चीज देखिए हमारे पास ये गुड़ है। गुड़ के अंदर हम मिला लेते हैं और इसकी छोटी छोटी गोलियां बना के रख लेते हैं, बच्चे को चूसने के लिए दे सकते हैं। इसके अलावा पानी में डाल के अगर इस राख को हम इस पानी में मिला लेते हैं, पानी में डाल के और फिर क्या करते हैं इसको पिलाते हैं दिन में 3 बार तो दस्तों में राहत देती है। अगर आपकी त्वचा में जलन हो रही है तो देखिए पेस्ट बना के हम इसके ऊपर लगाते हैं अपने इस पे। कहीं पे भी जलन हो रही हो, मान लो माथे पे जलन हो रही है तो इसको माथे पे लगाइए, फौरन 5 मिनटों में आपकी जलन को राहत देगी। और ये क्या चीज़ है ये देखिए, ये आपके सामने है केले का पत्ता है। सिंपल सी चीज़ आपको हर जगह पे उपलब्ध है और आपको इसका बनाने का तरीका भी बता दिया गया है।